अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं चिकन चीज़ कबाब बना रही हूँ। इसके लिए मैंने मिन्स लिया हुआ है, ठीक है। ये एक ब्रेस्ट है चिकन का। इसमें मैं ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है 1 टीस्पून, ये मैं ऐड कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद इसमें ये वाइट पेपर है, ये भी 1 टेबल स्पून है, ठीक है। ये मैंने डाल दिए। वाइट पेपर के बाद इसमें ये ब्लैक पेपर है, ये 1 टेबल स्पून मैं ऐड करूँगी। इसके बाद आप इसमें डालेंगे सॉल्ट, और सॉल्ट के बाद 1 कप आप इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड करें। ये ऐड करने के बाद इसको आपने मिक्स करना है। अच्छा, अभी अब कबाब बनाने के लिए मैंने ये अंडा फेंट दिया है। ये 3 अंडे हैं। ये थोड़ा ब्लैक इसलिए हो गया, इसमें ब्लैक पेपर ज़्यादा मैंने डाला हुआ है, और सॉल्ट भी डाला हुआ है, ब्रेड क्रम्स है, और ये मैदा है। अभी मैं कबाब स्टार्ट करती हूँ, ठीक है। आप ये चिकन लें, ठीक। ये चिकन लेने के बाद फिर ये जो चीज़ है इसको आप थोड़ा सा ये इस तरह करें इसमें, ठीक है। इसमें डालने के बाद थोड़ा सा और कीमा इसके ऊपर आप लगा लो, ठीक है। और इसको आप कवर कर लें, क्योंकि अगर कवर पूरा नहीं होगा तो ये चीज़ सारा घी में निकलेगा। अच्छा, ये सारा इस तरह कवर करें और इस तरह इसकी टिक्कियाँ बना लें आप। और ये ख्याल रखें कि चीज़ निकले नहीं। अगर साइड से थोड़ा निकल रहा है तो उसको फिर आप थोड़ा मिन्स लेके उसके ऊपर लगा दें। अच्छा, ये मेरे कबाब ऑलमोस्ट सारे बन चुके हैं, ठीक है। अभी मैं ये करूँगी कि इसको अंडे और मैदे और ब्रेड क्रम्स में मैं डिप करूँगी। ये आप लेने के बाद आप इसको मैदे में इस तरह डिप करें। अच्छा, अपना कोट करना है ताकि इसका निकले नहीं चीज़। ये लेने के बाद फिर आप इसको डालें अंडे में। अंडे के बाद आप इसको ब्रेड क्रम्स में इस तरह आप इसके सारे आप इसको इसी तरह कोट कर लें। हमारे कबाब रेडी हो चुके हैं, ठीक है। अभी मैं इसको हल्की आंच पे फ्राई करना है, बहुत तेज़ नहीं, क्योंकि इसका जो कीमा है वो कच्चा रह जाएगा। हमारे चीज़ चिकन कबाब तैयार हो गए। अभी मैं आपको काट के दिखाती हूँ, ठीक है। इसका अंदर से देखें, ये देखिए, ये जिस तरह चीज़ इसमें मेल्टेड चीज़ निकल रहा है। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए, बहुत टेस्टी है।